हेलो गाइस, मैं आपका दोस्त फिर से अभी पांचाल और लेके आया हूँ आज के लिए एक नई नोटिफिकेशन। काफ़ी ज़्यादा क्यूरीज आ रही थी रेस्टोरेंट से जो काफ़ी टच में है मेरे। तो कह रहे थे कि जोमेटो के साथ अभी ग्रोंडे में आया है तो उनके साथ कैसे कांटेक्ट करें, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं। तो फर्स्टली मैं आपको बता दूं कि आपके पास लाइसेंस होना चाहिए, फूड लाइसेंस होना चाहिए एफसीसीआई का, साथ साथ एक कैंसर चेक होना चाहिए। ठीक है, आपका मेन्यू कार्ड आपके पास होना चाहिए, आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। अगर आपके पास फूड लाइसेंस नहीं है, ओके, तो आप हमसे बनवा सकते हैं फूड लाइसेंस। तो जैसे ही ये डॉक्यूमेंट आपके रेडी हो जाएंगे तो उसी हिसाब से जोमेटो आपके साथ कांटेक्ट कर सकता है। तो आज ही अपने रेस्टोरेंट को ऑनलाइन लेके जोमेटो के साथ इन डॉक्यूमेंट के साथ। थैंक यू।